तो दोस्तों मेरा नाम है चिंटू और मैं एक बंदर हूँ। और पहले वीडियो में भी आपने बहुत सपोर्ट किया और 2000 के तक पहुंचा दी, तो इस वीडियो को भी जल्दी से जल्दी शेयर करें। चलते हैं आगे क्या होता है। देखो दोस्तों, ये है हमारा घना जंगल। यहाँ हर पेड़, हर आवाज एक कहानी है। दोस्तों सबसे पहले मिलो मेरे ताकतवर दोस्त से, हाथी भाई। ये जंगल का सबसे समझदार और शांत जानवर है। और अब मिलो गेंडा दोस्त से, ये जंगल का सिक्योरिटी गार्ड है। कोई खतरा आए सबसे पहले यही खड़ा मिलता है। अगर आपको मेरा जंगल ब्लॉग पसंद आया, लाइक, पुश शेयर, जे शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली जंगल मुलाकात में।